मेरा देश सोने की चिड़िया था, सोने की चिड़िया है और सोने की चिड़िया ही रहेगा। मेरा देश, मेरा महान भारत देश। टीवी न्यूज़ रोज़ाना की तरह आज भी हम आपको दिखाएंगे एक नई खोज, एक नई खबर, एक नई नेता के साथ मुलाकात। आइए लिए चलते हैं। देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर एक आपका चैनल, आपकी आवाज, 24 घंटे आपके साथ। ना मिर्च ना मसाला, सीधा हिंदुस्तान की नारी, सशक्त नारी, सबको है प्यारी। और यहीं पर मौजूद हैं आज तक सेवा समिति की राष्ट्रीय अध्यक्ष जनाब संगीता मलिक जी। आप आजकल के माहौल को देखते हुए क्या विचारधारा है आपकी, थोड़ा सा चैनल के माध्यम से बताइए। हिंद टीवी न्यूज़ और टीवी न्यूज़ इंडिया में आपका स्वागत है। मैं संगीता मलिक, आज तक सेवा समिति की राष्ट्रीय अध्यक्ष, अपने हिंदुस्तान वासियों को ये बताना चाहती हूँ कि मेरे समाज के अंदर जो ये विवाद फैला रखा है इस तरह का, मेरा हिंदुस्तान एक सोने की चिड़िया है, सोने की चिड़िया थी, सोने की चिड़िया रहेगा। और मेरा हिंदुस्तान में जितनी इस तरह की उम्दा चीज़ बनी है वो सारी मुसलमानों ने बनाई है, जो देखने के लिए हर देश का हिंदू हो, सिख, ईसाई हो, कोई भी भाई हो, किसी भी मजहब का देखने के लिए यहाँ आता है हमारे हिंदुस्तान के अंदर, तो बड़ा खुश होता है, बड़े गर्व के साथ कहता है कि मैं हिंदुस्तान में देखने के लिए आ रहा हूँ। तो जो हमारे जो मुसलमान भाई थे उन्होंने ऐसी ऐसी उम्दा चीज़ बनाई है, तो उसे मात देने की बजाय, हिम्मत देने की बजाय उसे ऊपर नालत भेजी जाती है और अपना नाम कर लिया जाता। तो ना कि अब उन लोगों का इस तरह से नाम चलेगा, नाम मुसलमान का ही रहेगा, क्योंकि मुसलमानों ने उन पर अपनी मोहर लगा दी है पूरी तरह से। जिस तरह से जैसे कि मुमताज़ के लिए ये बनाया गया था ताजमहल, उस तरह से इंडिया गेट बनाए गए हैं हमारे बादशाह सलामत ने। तो हम ये चाहते हैं कि हमारे इन नामों को बदनाम ना किया जाए और इन्हें बड़ी हिम्मत और ताकत उपजाई करनी चाहिए कि भाई बड़ी हिम्मत की बात है कि एक मुसलमान बड़े गर्व के साथ कहता है मैं मुसलमान हूँ। वो अपने धर्म को छुपाना नहीं चाहता, क्योंकि हिंदू जातवाती कोई मायने नहीं रखती, हिंदू जातवाती कोई मायने नहीं रखती। मजहब ये नहीं कहलाता कि हम किसी से बैर करें, हमें बैर नहीं करना, हमें आपस में प्यार दिखाना है। हिंदू हो, मुसलमान हो, भाईचारा बनाए रखना है, शांतिपूर्वक इस माहौल को बना के रखें। आगे अभी देखिए जैसे कि 15 अगस्त का टाइम आ रहा है और बकरीद भी नज़दीक है, तो इसमें कोई भी इस तरह का विवाद ना फैलाए जो गलत मैसेज जाए लोगों पर। मैं ख़ास तौर से उन बजरंग दल वालों को और आरएसएस वालों को सुनाना चाह रही हूँ। मेरा मोदी जी से ख़ास तौर से कहना है कि ऐसे लोगों के विवाद फैलाने में ना आए और इस भाईचारे को बनाकर रखें, और भाईचारा कायम रखेंगे तो हमारा भाईचारा बना रहेगा।